Welcome to LiveWire Transmission. I'm your host, Tarek Khan Javed. Now it's time to discuss textile issues. Nazreen, textile being the major industry of Pakistan, uski jo export decline hui, usse bade concerns hue, bahut humne shor machaya, baar baar shows kiye, stakeholders ko bulaya aur unse baat ki aur phir suggestion jaise bhi indirectly directly humne pahunchane ki koshish ki Prime Minister Wara tak aur uska natija ye hai ki kuch corrective measures liye gaye, kuch packages aaye jiske hum ab kuch musbat nazar asar dekh rahe hain already. معیشت پہ ایکسپورٹ پہ کچھ انکریزز وغیرہ نظر آنا شروع ہوئی ہیں تو کیا یہ انکریزز جو ہیں وہ سسٹینیبل ہیں کیا یہ ملٹیپلائی ہوتی چلی جائیں گی اور آستے آستے جو ہمارا ریورسل ہوگا فرام ڈیکلائن ٹو ایڈوانسمنٹ اور اس طرح سے یہ جو ہمارا ٹریڈ امبیلنس ہے وہ کم ہوگا یا نہیں اس سلسلے میں بات کرنے کے لیے ایک بڑے گیسٹ ڈاکٹر مسٹر یاسین صدیقی صاحب کو دعوت دی ہے جو کہ فارمر چیئرمین ہیں آل پاک ایپما کے ایسے صاحب کچھ امید کی کرن نظر آنے لگی ہے تو کیا اس کو آپ سسٹینیبل دیکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہاں جی بات یہ ہے کہ امید کی کرن نظر آنے لگی ہے اور یہ بلکہ نظر آ گئی ہے پرائم منسٹر کا جو ایکسپورٹ پیکج آیا تھا فار دا فائیو ایکسپورٹنگ انڈسٹریز تو اس کے جو فگرز آئے ہیں ٹیکسٹائلز کے لیے فرام جنوری ٹو جون اگر آپ جنوری ٹو جون 2017 کو کمپیئر کریں جنوری ٹو جون 2016 سے سو دیر ہیز بین ان کاٹن یارن ایٹ لیسٹ دیر ہیز بین 17% انکریز ان ایکسپورٹس کوانٹٹی وائز کوانٹٹی وائز یارن کا ایکسپورٹ کرنا تو وہ انگریزوں والی پالیسی ہو گئی اب میں سارا بتاتا ہوں اور چیزوں کو بتایا تھوڑا سا صبر کریں تو میں سب بتاتا ہوں آپ کو انگریز کی تو خواہش یہ ہوتی تھی کہ وہ کہتا تھا کہ کوئی چیز نہیں بناؤ یارن دے دو ہم اس سے دھاگا بھی بنائیں گے کپڑا بھی بنائیں گے 17% دیں گے واپس تم کو 17% کوانٹٹی ٹرمز میں انکریز آیا ہے 6% انکریز آیا ہے ویلیو میں اونلی فار یارن ویونگ سیکٹر ہیز ناٹ پرفارمڈ اس میں ڈکلائن آیا ہے دی ہوم ٹیکسٹائل سیکٹر ہیز آلسو شون این انکریز ناٹ ایز مچ ایز یارن بٹ اے لٹل لیس آئی ڈونٹ ریمبر دی ایگزیکٹ فگر بٹ وہ انکریز اس پہ ہے گارمنٹس میں بھی انکریز ہے بائی اباؤٹ 8-10% تو وی کین سیفلی سے کہ وی ہیو بن ناؤ پٹ آن دا رائٹ ٹریک اور ان شاء اللہ تعالیٰ امید اچھی رکھنی چاہیے سیکنڈ ہاف آف دی ایئر ول آلسو سی دیٹ دس ٹرینڈ از سسٹین ان شاء اللہ تعالیٰ ایک پرابلم یہ تھی کہ جو پیکیج آیا تھا جیسے یارن پر 4% تھا ریبیٹ ہوم ٹیکسٹائل پہ 5% گارمنٹس پہ 7% اس میں ایک کنڈیشن یہ تھی کہ جون تک تو جتنا بھی آپ ایکسپورٹ کریں گے آپ کو وہ ریبیٹ ملے گا پرسینٹیج وائز اینڈ کیٹیگری وائز جون کے بعد کی کنڈیشن جون کے بعد وہ پالیسی وہ ہو گئی ختم ہو گئی تھی اب جو لاسٹ میٹنگ ایپٹما کی پرائم منسٹر صاحب سے ہوئی ہے انہوں نے کہا ہے کہ اس پالیسی کو ہم جولائی آنورڈ کنٹینیو کر دیں گے ابھی آفیشیل نوٹیفیکیشن کا انتظار ہے ایک چیز جو ہے وہ کنڈیشن تھی اس میں کہ یہ 10% انکریز جو کرے گا اس کو اسی پہ آ رہا ہوں یہ جو 10% کی کنڈیشن ہم نے وتھڈرال مانگی تھی انکنڈیشنل وتھڈرال لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کی انکنڈیشنل وتھڈرال ابھی نہیں کر رہے ابھی ہم آپ کو جولائی آنورڈس میں انہوں نے جو پروپوز کیا ہے یا جس کا ظاہر ہے کہ نوٹیفیکیشن ابھی اویٹڈ ہے کہ 2% آپ کو ہم دے دیں گے اچھا جولائی ٹو دسمبر میں 2% دے دیں گے 4% یارن کی بات کر رہا ہوں 4 کے بدلے 2% ہم آپ کو دے دیں گے اس میں ہم یہ کنڈیشن نہیں مانگیں گے کہ انکریز کیوں نہیں ہوا جی اور اگر آپ ایٹ دی اینڈ آف دی ایئر آپ نے 10% کو ایکسیڈ کر دیا تو آپ کو 2% مزید دے دیں گے اچھا
तो बहुत सारे लोग इसमें पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे। ये बड़ा लेकिन अच्छा इंसेंटिव है। हाँ, लेकिन एक इंसेंटिव है कि भाई रीच 10% जी, जी, नॉट 9%। या एंड द सेम गोज फॉर रिस्पेक्टिवली फॉर द अदर ऑल द अदर इंडस्ट्रीज एंड सेक्टर्स जो इस तरीके से 50% जहाँ पे 7 था वो 3.5 दे देंगे जी। अच्छा। वो अनकंडीशनल मिल जाएगा। सो आई थिंक दिस इज अ वेरी राइट स्टेप इन द राइट डायरेक्शन और फर्स्ट 6 मंथ्स में आपने इसके रिजल्ट देख लिए हैं। इंशाल्लाह उम्मीद ये है कि अगले 6 महीनों में भी इसके रिजल्ट इससे कम नहीं आएंगे बल्कि उम्मीद है कि बेहतर ही होंगे। अच्छा यासीन साहब, दो इश्यूज जो हम लोग रोज़ाना के अभी आप आए होंगे शो में सुन रहे होंगे, हम लोग करेंसी वैल्यूएशन की बात कर रहे थे और आपने कहा कि ये जो 3 साल में डिक्लाइन आया जो मेजर कॉज वाज द फिक्स्ड आइडिया ऑफ मिस्टर दार साहब की जी करेंसी को हम पकड़ के रखेंगे, एंड डॉक्टर अयूब मेहर जैसे बड़ा एक्सपर्ट जो कि फेडरेशन को रिप्रेजेंट करते रहे, बड़ी उनकी डॉक्टरल थीसिस बड़ी पावरफुल है, उनका ये कहना है कि भाई कुछ चीज़ें होती हैं जो आप कंट्रोल नहीं कर सकते, मार्केट को आप कंट्रोल नहीं कर सकते, बिकॉज मिलियंस ऑफ पीपल आर टेकिंग डिसीजंस। कोई एक आदमी खड़ा हो जाए रोड के ऊपर कहे जी मैंने इस रोड को बंद कर देना है तो वो बंद नहीं होता, लोग इधर उधर से निकल ही जाते। तो ये एक कंसेंसस डेवलप हुआ हुआ है हम लोगों के बीच में कि अगर ये साहब ये अना का मसला ना बनाते और करेंसी को ग्रेजुअली जैसे कि किड्रे देते और ये भी देखते हुए कि चाइना जैसा पावरफुल मुल्क वो अपनी करेंसी को पिछले साल ज़बरदस्त ने गिराया, इंडिया ने गिराया, बांग्लादेश ने गिराया, एंड among the 27 trading partners of US we are the only one which has not to uska to negative impact aana tha ye ab ye ki jisse karza badh jayega aise hi hai ki jaisa kisi ko koi takleef hai uske liye operation doctor keh raha hai jalega katega to takleef ho jayegi bhai takleef to hogi aapne galat tarika lifestyle guzara to uska ji to humne jo galti ki hai uska ek ye hai ek aspect aur ye kehte hain ki bahut bada factor raha aap logo ke export decline mein ji। एक्सपोर्ट डिक्लाइन में एक फैक्टर नहीं है, बहुत सारे ये वाला फैक्टर तो जाहिर है आपके हाथ में था ना, ये वाला फैक्टर तो आपके हाथ में नहीं है, ये वाला फैक्टर तो जाहिर है कि है ही, इसमें कोई तरह नो टू व्यूज अबाउट दिस। और इसकी जो है ना मैं आपको मिसाल भी दे दूँ कि देखें जैसे आपने अभी बताया कि चाइना जैसी पावरफुल कंट्री जिसकी एक्सपोर्ट्स पता नहीं कितनी है और 800 बिलियन का तो डस देता है हर साल अमेरिका को जी, वो तो ट्रंप चीखता है जी कि 500 बिलियन का डेफिसिट देते जी, हो जी, और कहते हो दोस्तों जी अच्छे दोस्तों तो इतनी रिजर्व्स होने के बावजूद इफ़ यू लुक एट यूरोपियन कंट्रीज, इफ़ यू लुक एट इंडिया, यू लुक एट एनी कंट्री, दे हैव ऑल डीवैल्यूड। तो हम उनसे स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिकली तो नहीं है, तो ये तो तयशुदा बात है। अब आए दूसरी चीज पे कि जो उनका डार साहब की जो लॉजिक थी वो ये थी कि मैंने इतनी बोरिंग की है मेरी सारी रीपेमेंट जो है वो बढ़ जाएंगी। ठीक है, वो उनका एक लॉजिक था। अब कहाँ तक वो सही है कहाँ तक नहीं है, अब तो जो आपने नहीं बढ़ाया उसके बावजूद जो पेमेंट आ रही है वो नहीं दे सकते आप। अब ये देखें लेकिन अगर एक्सपोर्ट आपकी ज्यादा होती तो आज आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होता, कंफर्ट लेवल बड़े शायद कंफर्ट लेवल इसके अलावा मैं एक दो फैक्टर्स और आपको बताना चाहता हूँ विच वर रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिक्लाइन इन टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स टू अ ग्रेट एक्सटेंट। देखिए जी, जो तरीका कार है कारोबार का वो ये है कि ट्रेडर जो होता है ना वो अपनी लिक्विडिटी के ऊपर खेलता है और इंडस्ट्रियलिस्ट जो होता है ना वो अपनी लिक्विडिटी को इंडस्ट्री में मशीन में इन्वेस्ट करके रख देता है। उसका वर्किंग कैपिटल जो होता है बहुत टाइट होता है, वो हमेशा टाइट चल रहा होता है, तो वो अपने वर्किंग कैपिटल को ऑगमेंट करता कैसे है कि वो ट्रेडर से कुछ उधार ले लेता है, पेबल्स के सूरत कुछ बैंक से उधार ले लेता है, कुछ माल खरीद के पेबल लेटर ले लेता है, इस तरह से अपना वो सर्कल चला रहा होता है। अब इसहाक डार साहब की हुकूमत में हुआ क्या कि अब आप जानते हैं कि सेल्स टैक्स का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो ये है कि यू टेक दैट मनी, द गवर्नमेंट टेक्स दैट मनी एंड इट शुड डिडक्ट ओनली दैट पोर्शन विच इज़ ड्यू एज द टैक्स, नॉट द होल पोर्शन, और बाकी वो रिफंड होना होता है। अब वो रिफंड का सिस्टम आपका सेल्स टैक्स जो है एज अ टैक्स
आपका सक्सेसफुल तब होता है और बेनिफिशियल तब होता है जब आप उस सिस्टम रिफंड के सिस्टम को ईमानदारी से चलाते रहते हैं, उसका पहिया घुमाते रहते हैं। दार साहब ने क्या किया कि उस पहिए को जाम कर दिया। लिहाजा होता ये रहा कि इंडस्ट्री बैंक से बोरो करे अपना काम चलाने के लिए और गवर्नमेंट उस पैसे को लेके अपने पास जाम कर दे। तो इससे बहुत सारे बेचारे जो फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग नहीं थे, वो कितने हैं जिनकी इंडस्ट्री बंद हो गई, 180 फैक्ट्रियां बंद पड़ी, बंद हो गई। तो ये बड़ी ज्यादती वाली बात हुई। हम लोग बैंकिंग में ये कहते थे कि कैश इज द किंग जी, जिसके जैसे आपने कहा ट्रेडर के पास बड़ा कैश होता है जी, और ये बेचारे इंडस्ट्री जो है वो फिक्स में लगाता चला जाता है। उसकी एक फिलॉसफी अलग होती है, इंडस्ट्री की फिलॉसफी अलग होती है। और बैंकरप्सी के बारे में बड़ी बड़ी बातें होती है कि बैंकरप्सी का, तो हमें ये सिखाया गया कि बैंकरप्सी सिर्फ कैश खत्म हो जाने से हो जाती है। हाँ जी बिल्कुल। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ, एक गारमेंट वाला किरायेदार था मेरा, वो बड़े गारमेंट बना के एक्सपोर्ट करता रहा, उसकी एक शिपमेंट फंस गई जो भी हुआ। अब पता ये चला कि जो बड़े बड़े बैंकर्स थे या उनके जो बड़े बड़े दूसरे सप्लायर्स, वो तो डंडा लेके नहीं आए जी, वो जो कल उनके यहाँ नौकरी कर रहा था, सिलाई कर रहा था, वो पिस्तौल डंडा सब लेके आ गए मारने के लिए मालिक को जी। हमको बड़ी मुश्किल से उसको बचाना पड़ा साहब जी, तो जब 2000 का आदमी भी आपको मार सकता है, आके गोली मार सकता है तो वहाँ पे फंस जाता है। जब कैश खत्म हो जाए ना, बड़ा मसला नहीं है। और फिर ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने रेज किया। तीसरी बात जो कंसेंसस जिस पे बिल्कुल क्लियर है, ये टैक्सिंग पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट चोज टू टैक्स एनर्जी सेक्टर एज मच एज दे कैन। In fact, it is at the moment 33% of the total tax collected, which is phenomenal. दुनिया में कहीं नहीं होता। कहीं नहीं होता। कि total tax का 33% जो है, वो energy से लिया जाए। उसका नतीजा ये हुआ कि energy महंगी हो गई, आप uncompetitive हो गए। तीन चीजें बड़ी clear है, lack of devaluation, holding up of your funds, and the third is energy pricing. अगर ये Prime Minister साहब उनके लोग सुन रहे हैं, ये तीन चीज़ों को आप ठीक कर दें तो सब ठीक हो जाएगा। एक चीज़ और आप देखें ना कि एनर्जी सेक्टर में अभी भी इतनी ज़्यादा वो क्या कहते हैं उसको सर्कुलर डेट की तरफ वो टिल्टेड है। उसकी वजह क्या है? सर्कुलर डेट क्या चीज़ है? आप बिजली बनाते हैं, लेट से आपको 9 रुपये पर यूनिट पड़ती है। आपने कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं आपके जिनको आपने सब्सिडाइज करने के लिए बिजली की कीमत कम रखी है, 7 रुपए में दे दी, 7 रुपए पे दे दी, 6 रुपए पे दे दी। हाँ। अब वो जो खसारा आ रहा है 3 रुपए का, वो गवर्नमेंट को देना है, वो दूसरी इंडस्ट्री दे रही है उसको। अच्छा, दूसरी इंडस्ट्री पे बोझ आपने बढ़ा दिया, कुछ इंडस्ट्री पे बोझ आपने कम कर दिया उसको वो करने के लिए, तो लिहाजा वो पूरी चीज जो है वो इम्बेलेंस्ड हो गई है। अब जितनी आप बिजली जो है वो हाउस होल्ड्स को बढ़ाए चले जा रहे हैं और आपको वोट लेना है तो आपने घर घर बिजली देनी है, गांव गांव गैस देनी है, तो वो पॉलिटिकल कंसिडरेशन है। जितना आपकी प्रोडक्शन जो इंडस्ट्री पे आ रहा है, जितना प्रोडक्शन बढ़ता है इतनी आपकी सर्कुलर डेट बढ़ती है। तो ये एक चीज़ जो है ना वो गलत बनी हुई है और ये चली चली आ रही है, वो भी इंडस्ट्री को हर्ट कर रही है, लिक्विडिटी को हर्ट कर रही है, ओवरऑल मुल्क को। तो लिहाजा ये है। यासिन साहब बहुत शुक्रिया आपके आने का। नाज़रीन, 3 पॉइंट्स हमने आइडेंटिफाई किए, पॉजिटिव नोट पे हमने शो शुरू किया कि हमेशा नेगेटिव बात करते हैं। यासिन साहब ने वैल्यू एडेड में भी इंक्रीज़ बताया, यान में तो 17% यान की अगर एक्सपोर्ट बढ़ती है, तारिक खान बिल्कुल खुश नहीं होता। कि तारिक खान ये नहीं भूल सकता कि अंग्रेज़ों ने एक पॉलिसी के तहत इंडस्ट्री पर इंडिया में टेक्सटाइल की सबसे बड़ी इंडस्ट्री थी उसको ख़त्म की, और 1830 से लेके 1880 तक ब्रिटेन में हमारा यान जो है प्रोसेस होता रहा, धागा बनता रहा, कपड़ा बनता रहा। वो चीज़ हम नहीं रिपीट करना चाहते, वैल्यू एड पे होना चाहिए ताकि वैल्यू एडेड में ही जॉब्स क्रिएट होती हैं। तो ओवरऑल थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट है, जो जो पॉलिसी ऑलरेडी ली गई, मगर अभी 3-4 चीज़ जो और बाकी हैं जो कि इस गवर्नमेंट को करना है, आज करें कल करें 2 साल बाद करें, लेकिन करना है। हम उम्मीद करते हैं कि F-16 उड़ाने वाला प्राइम मिनिस्टर इसको कर दे तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी, उसके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। हम लोग जो बोल रहे हैं कौम के भलाई के लिए बोल रहे हैं, हमारा इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है कि रुपीज़ डिवेल्यूएशन आपको करनी पड़ेगी दिल चाहे ना चाहे। 107 का बिक रहा है, दार साहब रोक सकते तो रोक लें, नहीं रोक सकते।
और ये 16, 17, 18 पे जाएगा, 20 पे भी जाएगा, और उसके बाद आप देखेंगे पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट भी दबा के आएगी और एक्सपोर्टर जो एक्सपोर्ट कर पाएगा, इम्पोर्ट नाशपाती और सेब की जो हो रही है वो रुकेगी थोड़ी, और चॉकलेट्स की और दूध की सब चीज़ मुल्क में मौजूद है, क्यों इम्पोर्ट हो रहा है? इन चीज़ों को तो बैन कर देना फ़ौरन विदाउट एनी थिंकिंग। अल्जीरिया ने 1000 आइटम को बैन कर दिया, आप भी बैन कर दें 200-400 आइटम को, नहीं आएगा पाकिस्तान में, बनाओ पाकिस्तान में खाओ, तो इससे आपकी बेहतरी आएगी। साथ साथ एनर्जी पे जितना टैक्स लगाया हुआ है, प्लीज़ फाइंड अदर एवन्यूज ऑफ टैक्सिंग, लीव दिस एनर्जी सेक्टर अलोन। 1000 जो चार्ज कर रहे आप छोड़ दें, एनर्जी नीचे आ जाएगी तो इन लोगों का काम चल पड़ेगा, एग्रीकल्चर इसका भी हर का। तो ये 2-3 चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी, उसके बाद ही ये सही होगा। नॉट रॉकेट साइंस, सिंपल थिंग्स हैं, कॉमन सेंस की बातें, और ये आपको करना पड़ेगा तो मामला सही हो जाएंगे। टैक्सेशन को सही करें, रुपीज़ का जो सही करें, और इन गरीबों का जो रुपया रोक के रखते हैं, क्यों रोकते हैं भाई? आप लो ही नहीं, इससे जो एक्चुअल ड्यू टैक्स है वो ले लो, पहले 17% लो, फिर उसमें 14% रिफंड कर देंगे, ऑर्डर भी इशू हो जाता है आफ्टर ऑडिट एंड एवरीथिंग, दैट इज लाइक अ पोस्ट डेट चेक एंड दैट गेट डिफॉल्टेड, वेरी वेरी पुअर रिफ्लेक्शन ऑन द गवर्नमेंट। गवर्नमेंट अगर डिफॉल्ट करती है तो उससे बढ़ के बुराई क्या हो सकती है? तो ये खाकान अब्बासी साहब, आपसे ज़ाती रिक्वेस्ट है मेरी और यासिन साहब की, हम अपने कौम के इंटरेस्ट में बात करें, ये 3 एक्शन आप लें, डोंट हेजिटेट। F-16 का पायलट हेजिटेट करे तो जहाज़ नीचे ही चला जाए फौरन। तो बहुत नेगेटिव बातें हो रही हैं मईशत के बारे में, यू हैव टू कम एंड काउंटर दैट, वी आर विथ यू। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ।